हेलो चिल्ड्रंस, कैसे हैं आप सब। चलिए आज मैं आपको पढ़ाती हूँ 5 पक्षियों के नाम जो आपको अभी फटाफट से लर्न हो जाएंगे। चलिए फर्स्ट है पिजन, PIGEON, पिजन। पिजन यानी कबूतर। सेकंड है पैरट, PARROT, पैरट। पैरट यानी तोता। स्पैरो, SPARROW, स्पैरो। स्पैरो यानी गौरैया। क्रो, CROW, क्रो। क्रो, क्रो यानी कौआ। नेक्स्ट है पिकॉक, PEACOCK, पिकॉक। पिकॉक यानी मोर। बच्चों आपको पता तो होगा ये पिकॉक हमारा कौन है। पिकॉक है हमारा नेशनल बर्ड, राष्ट्रीय पक्षी। देखिए कितना सुंदर है ये। बच्चों आपको आज का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।